क्या, क्यों रो रहे हो? अरे जानवरों ने हमला कर दिया आपके घर पर? अरे आपकी दुकान पर? सॉरी। अरे देखो चिंटू भी रो रहा है। अरे देखो कैसे जानवर लगे पड़े हैं इनकी दुकान पर। देखो सारे फल खा लिए हैं और सारे फल खा लिए इनकी दुकान से। देखो जानवरों ने और इनकी दुकान पर हमला कर दिया तकड़ा वाला। देखो चिंटू भी रो रहा है। अरे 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 देख सकते हैं आप। अरे राज ये क्या हो गया, आप कहाँ पर थे? हम हाँ यहीं थे। हाँ। आपसे जानवर भागे नहीं? नहीं। और बहुत ज्यादा डेंजरस है ना ये। हाँ। अरे देखो चिंटू रोने पई है देख सकते हैं। अरे देखो चिंटू के ऊपर देखो ये कौन सा जानवर आ गया है। अरे देखो गैंडा आ गया। देखो चिंटू इसलिए रोने पई है रोने। अरे चिंटू चुप जाओ। देखो यशमनी, देखो यशमनी। हाँ देखो यशमनी ने चिंटू को शांत कर दिया है ना। अरे ये आपसे जानवर भागे नहीं थे क्या? ओ इन्होंने आपके फल खाने की चीजों पर हमला कर दिया ना। देखो हाँ बंदूक लेने चलेंगे ना हम। देखो सारे फल इनके जानवरों ने बेकार कर दिए हैं। चलो दोस्तों हम बंदूक लेने चलते हैं। लेकर आओ बंदूक। वाओ चलो इनको भी जानवरों को मारो। देखो अरे अरे देखो सारे जानवरों को मार दिया है क्योंकि इनकी दुकान सारे जानवरों ने बेकार कर दी थी। सारे फल खा गए और चिंटू को भी चोट बजा दी है। चिंटू की सारी दुकान बेकार कर दी थी। मर गए। अरे सारे जानवर मर गए हैं देख सकते हैं। चलो अरे रुको मेरी बात सुनो दो हर्ष। चलो इनको दबा दो एक जगह को ले जाकर, ठीक है पेटी में को। हाँ देखो ट्रैक्टर लेकर सारे जानवरों को देखो भर के हम पेटी में फेंक आएंगे। हाँ देखो दोस्तों सारे जानवरों को अब आपकी दुकान को बेकार नहीं करेंगे, ठीक है। ये हमला नहीं करेंगे आपकी दुकान पर दोबारा। अरे 2 ट्रैक्टर भर गए। चलो चलते हैं हम गड्ढे में फेंकने इनको। हाँ। ठीक है चलो आ जाओ। देखो एक ये गिरा पड़ा है। देखो क्या है ये? भैंस है? नहीं गाय। अरे गाय है। अरे ये गाय भी नहीं है। हाँ चिंटू को बिठाओ ट्रैक्टर पे, चिंटू भी खुश हो जाएगा। देखो हम जंगल में आ गए हैं। चलो इनको पलट दो। देखो पलट दिए हैं हमने सारे जानवरों को मरोए को, ठीक है ना। हाँ भी पलट दो। देखो इन्होंने भी पलट दिए हैं राज ने। चलो चलते हैं हम। चलो दोस्तों अब हम चलते हैं चिंटू के लिए नई दुकान लगाने। चलो चलते हैं हम दुकान पर, ठीक है। हम चिंटू के लिए नई दुकान लगाएंगे ना। चलो चलते हैं ट्रैक्टर लेके। देखो दोस्तों अरे क्या क्या लेकर जा रहे हो आप? अरे देखो हर्ष चले गए हैं, डंपर ले आए हैं। क्या क्या ले रहे हो आप चिंटू के लिए? थार। अरे 2 थार ले रहे हो देख सकते हैं। अरे इधर से आप ट्रैक्टर भी ले आओ, ठीक है ना। हाँ हम सारा सामान भर के ले लेंगे इसमें। अरे देखो ये क्या हो गया है, सही से लगाओ दुकान। चलो चलो इन्हें रखने चल रहे हैं ना, है ना। देखो इनके पास बहुत सारा सामान हो गया है वरना गिर जाएंगे। अरे अरे ये टक्कर क्यों कर रहे हो, सारा सामान गिर जाएगा। अरे तोड़ नहीं रहे हैं, हम लेकर जा रहे हैं दुकानदार आपकी दुकान से खिलौने चिंटू के लिए। अरे क्या कह रहे हो दुकानदार, हमको आवाज नहीं आ रही। चलो भाई यहाँ दुकान लगा दो। हर्ष और लेकर आओगे? चलो यहीं बहुत बड़ी दुकान लगानी है चिंटू के लिए। चलो फिर चलते हैं हम दोबारा। अरे आप चलो हम आते हैं। देखो इधर ट्रैक्टर भी भर चुका है खिलौनों से। अरे ले आओ चलो इसको। अरे पापा लिया है चिंटू के लिए उनकी देख रेख के लिए। और ये चिंटू का भैया भी आ गया क्या? अरे चलो यहीं रख दो, हम बाद में सभी को लगाएंगे ना। अभी और सामान लेने चलते हैं हम, ठीक है। इसको खाली करो ट्रैक्टर को। चलो बैठो। चिंटू को यहीं बिठा दो। अरे देखो देखो ये किचन सेट लिए आए हैं हर्ष। ठीक है ठीक है। अरे ये क्या कर रहे हो आप? धीरे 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 चलो चलते हैं अब, ठीक है। अब बहुत सारा सामान हो गया है ना हमारे पास, ठीक है। राज हम चलते हैं दुकान पे, चिंटू को ले आओ। दुकान भी तो लगानी है ना हमें, क्या क्या सामान लेकर आए हमको दिखाना भी तो है ना। चलो अब दुकान लगाओ यशमनी, ठीक से। पहले हमको एक एक सामान दिखाओ और जब जाके ये किचन सेट है। देखो ये खाना बनाने के लिए चिंटू के लिए किचन सेट ले आए हैं ना। रिमोट कंट्रोल गाड़ी। हाँ। चलो साइडों से लगाते जाओ लाइन वाइज से।
टैंकर। अरे पहले इसको लाइन से लगाओ ना, ऐसे, हाँ ऐसे लगाओ। अरे ये फल है ना, और देखो ये टैंकर है ना। चलो ये देखो ये फल सब्जियाँ देखो यहाँ लगा दी है हमने। ये गन, अरे ये गन है ना। हाँ चिंटू के लिए कार और ऑटो। ठीक है ठीक है। चिंटू के भैया देखो ये चिंटू के पापा। अरे देखो चिंटू के पापा तो बड़े ही प्यारे हैं ना। और देखो ये चिंटू के लिए थार। अरे ऑटो ट्रेन यहाँ रखो। हाँ देखो ये ऑटो है ना, न्यू एकदम नया ऑटो लेकर आए हम चिंटू के लिए, नई ट्रेन है एकदम। चलो बहुत बढ़िया। और क्या है ये हाउस, छोटा वाला हाउस है ना ये। हाँ अरे चिंटू को बिठा दो यहीं, हाँ थार के ऊपर बिठा दो चिंटू को। अरे सही से बिठाओ ना चिंटू को, ये बैठ क्यों नहीं रहा चिंटू। अरे बिठाओ। ये ट्रैक्टर, अरे ये ट्रैक्टर, ये अरे देखो देखो चिंटू कैसा गा रहा है, बहुत खुश हो गया ना चिंटू दुकान देखकर। हाँ देखो चलो चिंटू को है बैठा देते हैं चिंटू के भैया के पास। ट्रैक्टर। अरे चिंटू देखो फिर से लौट गया है, चिंटू को सही से बैठाओ। अरे देखो हमने चिंटू के लिए कितनी बड़ी दुकान लगा दी है ना, देखो बहुत बड़ी दुकान लगा दी हमने चिंटू के लिए, काफी बड़ी। बाओ अब चिंटू रोने का नहीं है, ठीक है ना। हाँ देखो चलो 2-4 सामान और ले आते हैं। हाँ थोड़ा सा सामान और लेकर आते हैं। चलो डंपर लेकर चलते हैं ना हम धीरे धीरे। अरे ये क्या दिया है आप, एरोप्लेन। चलो यहाँ रख दो एरोप्लेन। हाँ देखो यहाँ रख दिया हमने एरोप्लेन, ठीक है ना दोस्तों। अब हम चलते हैं थार। ओ थार भी यहीं रख दो, ठीक है। हाँ बहुत बड़ी थार है ना ये। बाओ बस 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 बस। रिमोट कंट्रोल गाड़ी। ओ ये फिश। वाओ ये भीम का लट्टू। अरे ये टैक्सी है, बम्बई की टैक्सी है ये। और देखो ये चिंटू के लिए फिश है, हम इसको चिंटू से तालाब में छुड़वा देंगे। वाओ ये फिश खड़ी हो गई, बैठ गई आराम से। देखो ये बम्बई की टैक्सी। अरे परी, अरे वाओ देखो परी आ गई है, उड़ के दिखाएगी। रंग डालने वाला। अरे रंग डालने वाला, चलो इसको भी यहीं रख दो ना। अरे हाथी, अरे वाओ एलिफेंट। अरे इसे को चला कर दिखाओ ना, एलिफेंट कैसे चलता है ये। इसके अंदर मम्मी जी। अरे चिंटू के लिए मम्मी जी भी लिया है। अरे दोस्तों देखो चिंटू के लिए मम्मी जी, और देखो ये धनुष है। और देख सकते हैं दोस्तों आप, हमने देखो चिंटू के लिए काफ़ी बड़ी दुकान लगा दी है। देखो अब चिंटू बहुत खुश है, देखो कैसे लेटा पड़ा है गन लेके। अब इसकी खिलौने कोई भी तहस नहस नहीं करेगा, अब ये रक्षा करेगा अपने घर की बंदूक से। और जो भी कोई आएगा ना चिंटू उसको, हाँ देखो ऐसे उड़ा देगा, ठीक है ना। चलो दोस्तों अब हमको दिखाओ ना हाथी चलाकर। हाँ फिर हम सबको बाय बाय बोलेंगे ना। हाँ अरे सेल डल गए क्या, डाल ले। अरे देखो दोस्तों ये सेल डाल रहे हैं हाथी में, देखो कैसे डलते हैं नीचे कुछ सेल, 3 सेल डलते हैं। और देखो कैसी आवाज लगा रहा है, देखो दहड़ रहा है हाथी। वाओ ठीक है बहुत बढ़िया। टन टना टन टन टना टन। अरे चला कर दिखाओ। अरे क्या हुआ, अरे वाओ हाथी तो बहुत धीरे धीरे चलता है ना। अरे हाथी के लिए केला लेकर आओ, केला लेकर आओ, केला। हाथी केला खाएगा, केला। देखो हाथी केला खा रहा है, देखो रख दो। हाथी ने केला खा लिया है। चलो चलो चलो। अरे ये चल क्यों नहीं रहा, सेल डले नहीं। हाँ चल रहा है, धीरे धीरे चल रहा है मगर चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। फिर से इसमें सेल डाल लेना, ठीक है, ठीक कर लेना। इसमें कहीं कमी हो गई है ना। अरे ये हाथी कैसे जाम हो गया है, चलो बंद कर दो इसको, ठीक है ना। चलो दोस्तों बाय बाय। हाँ दोस्तों बाय।